ପାରାଦ୍ୱୀପ ଓ ସାଗରଦ୍ୱୀପ ମଧ୍ୟରେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ କରିବ ବାତ୍ୟା ୟସ୍। ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ସୃଷ୍ଟ ଲଘୁଚାପ ଅବପାତରେ ପରିଣତ ହୋଇସାରିଛି, ଆଜି ବାତ୍ୟାର ରୂପ ନେବ। 26 ତାରିଖ ସନ୍ଧ୍ୟା ସୁଦ୍ଧା ସ୍ଥଳଭାଗ ଛୁଇଁବ। ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ ବେଳକୁ ଘଣ୍ଟା ପ୍ରତି ପବନରେ ବେଗ 185 କିଲୋମିଟର ରହିପାରେ। ରାଜ୍ୟର 8 ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବ ବୋଲି ସୂଚନା ଦେଇଛି ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର। ବାତ୍ୟାର ପ୍ରଭାବ ଜଗତସିଂହପୁର, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ଭଦ୍ରକ ଏବଂ ବାଲେଶ୍ୱରରେ ବେଶୀ ପଡ଼ିବ ବୋଲି ଆକଳନ କରାଯାଇଛି। ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭାବ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିବ। ଆସନ୍ତାକାଲିଠାରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯିବ ବର୍ଷା। ବାଲେଶ୍ୱର, ଭଦ୍ରକ, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳରୁ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବ। ସେହିପରି 26 ତାରିଖରେ ବାଲେଶ୍ୱର, ଭଦ୍ରକ, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ମୟୂରଭଞ୍ଜ, ଜଗତସିଂହପୁର, କଟକ, ଯାଜପୁର ଏବଂ କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବା ନେଇ ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିଛି ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର। ସେପଟେ ବାତ୍ୟାର ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ଏନ୍ଡିଆର୍ଏଫ୍, ଓଡ୍ରାଫ୍ ଏବଂ ଅଗ୍ନିଶମ ବାହିନୀ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇସାରିଛି। ଆଧୁନିକ ଯନ୍ତ୍ରପାତି ସହ ପ୍ରଭାବିତ ଜିଲ୍ଲାକୁ ଅତ୍ୟାବଧି 22ଟି ଏନ୍ଡିଆର୍ଏଫ୍ ଟିମ୍ ପଠାଯାଇଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ସନ୍ଧ୍ୟା ସୁଦ୍ଧା ଏହା ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ଉପକୂଳକୁ ପାରାଦ୍ୱୀପ ଏବଂ ସାଗର ଆଇଲାଣ୍ଡ ମଧ୍ୟରେ ଅତିକ୍ରମ କରିବ। ଯେତେବେଳେ ବାତ୍ୟା ଉପକୂଳ ଅତିକ୍ରମ କରିବ, ତାହାର ପବନର ବେଗ 155ରୁ 165 କିଲୋମିଟର ପ୍ରତି ଘଣ୍ଟା ଏବଂ ଅତି ବେଶୀରେ 185 କିଲୋମିଟର ପ୍ରତି ଘଣ୍ଟା ହୋଇପାରେ। 26 ମେ ମୋଷ୍ଟ ପ୍ଲେସେସ୍ ମେ ଆମର ନର୍ଥ ଓଡ଼ିଶା ମେ ରେନ୍ଫଲ୍ ହେବ ଚାନ୍ସେସ୍ ହେ, ସାଉଥ ଓଡ଼ିଶା ମେ ଫ୍ୟୁ ପ୍ଲେସେସ୍ ମେ ରହେଗା। 25th, 6th मे रेनफॉल एक्टिविटी और भी इंक्रीज होगा। इसमें बालासोर, भद्रक, जाजपुर, केंद्रपरा, जगत सिंहपुर, कटक, मयूरभंज, केंदुझर ये सब डिस्ट्रिक्ट्स में हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल एक्टिविटी एट ए फ्यू प्लेसेस होने का चांसेस है और एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल भी होने का चांसेस है। ତେବେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ପାରାଦ୍ୱୀପ ଏବଂ ସାଗରଦ୍ୱୀପ ମଧ୍ୟରେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ କରିବ ବାତ୍ୟା ୟସ୍, ତାକୁ ନେଇ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ ଏକ ପ୍ରକାର ଭୟ ମଧ୍ୟ ଜାଗରଣ ହୋଇଛି। କାହିଁକିନା ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ସୃଷ୍ଟ ଲଘୁଚାପ ଅବପାତରେ ପରିଣତ ହୋଇସାରିଛି, ଆଜି ବାତ୍ୟାର ରୂପ ନେବ। 26 ତାରିଖ ସନ୍ଧ୍ୟା ସୁଦ୍ଧା ସ୍ଥଳଭାଗ ଛୁଇଁବା ନେଇ ଯାହା ସୂଚନା କରାଯାଇଛି। ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ ବେଳକୁ ଘଣ୍ଟା ପ୍ରତି ପବନର ବେଗ 185 କିଲୋମିଟର ବେଗ ରହିପାରେ ବୋଲି ଯାହା ଆକଳନ କରାଯାଇଛି। ତେବେ ରାଜ୍ୟର 8 ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବ ବୋଲି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର। ବାତ୍ୟାର ପ୍ରଭାବ ଜଗତସିଂହପୁର, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ଭଦ୍ରକ ଏବଂ ବାଲେଶ୍ୱରରେ ବେଶୀ ପଡ଼ିବ ବୋଲି ଯାହା ମଧ୍ୟ ସୂଚନା ରହିଛି। ତେବେ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ସରକାରଙ୍କ ପାଇଁ ଏହା ଏକ ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ, ଅର୍ଥାତ୍ 2-2 ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଏବଂ ଡବଲ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ବୋଲି ମଧ୍ୟ କହିପାରିବା। କାହିଁକିନା ଗୋଟିଏ ପଟେ ପ୍ରାକୃତିକ ଦୁର୍ବିପାକ ଯାହା କରୋନା ନେଇ ଆମ ପାଖରେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ରହିଛି, ଏବଂ ଅନ୍ୟପଟେ ଯାହା ସୂଚନା ମଧ୍ୟ ରହିଛି କି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟଗତ ଦୁର୍ବିପାକ, ଅର୍ଥାତ୍ କରୋନା ସମ୍ପର୍କିତ ଖବର ଯାହା ରହୁଛି, ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଗୋଟିଏ ପଟେ କରୋନା, ଅନ୍ୟପଟେ ବାତ୍ୟା ୟସ୍, କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଏହା ସରକାରଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ପ୍ରକାର ଡବଲ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ବୋଲି ଯାହା ସୂଚନା ରହୁଛି। ତେବେ ଭଦ୍ରକ, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ମୟୂରଭଞ୍ଜ, ଜଗତସିଂହପୁର, କଟକ, ଯାଜପୁର ଏବଂ କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବା ନେଇ ମଧ୍ୟ ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିଛନ୍ତି ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର। ସେପଟେ ବାତ୍ୟାର ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ଏନ୍ଡିଆର୍ଏଫ୍, ଓଡ୍ରାଫ୍ ଏବଂ ଅଗ୍ନିଶମ ବାହିନୀ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇ ରହିଛି। ଆଧୁନିକ ଯନ୍ତ୍ରପାତି ସହ ପ୍ରଭାବିତ ଜିଲ୍ଲାକୁ ଅଦ୍ୟାବଧି 22ଟି ଏନ୍ଡିଆର୍ଏଫ୍ ଟିମ୍ ପଠାଯାଇଥିବା ଯାହା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ତେବେ ସମ୍ପର୍କିତ ଅଧିକ ସୂଚନା ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ସିଧାସଳଖ ଯୋଜନା ପ୍ରତିନିଧି ସୁଶାନ୍ତ ସାହୁ। ସୁଶାନ୍ତ, ସରକାରଙ୍କ ପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡବଲ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ, କାହିଁକିନା ଗୋଟିଏ ପଟେ ପ୍ରାକୃତିକ ଦୁର୍ବିପାକ, ଅନ୍ୟପଟେ ଯଦି କହିବା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଜନିତ ଦୁର୍ବିପାକ, ଅର୍ଥାତ୍ କରୋନା ମହାମାରୀ, ଅନ୍ୟପଟେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ବାତ୍ୟା ୟସ୍କୁ ନେଇ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ବିସ୍ମୟ, ଆପଣ ଯେଉଁଟା କହୁଥିଲେ, ପ୍ରଥମିକ କଥା ହେଉଛି ଯେତେବେଳେ ବି 22 ତାରିଖରେ ଯେଉଁ ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ଯେଉଁ ଲଘୁଚାପ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା, ପୂର୍ବରୁ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ଯାହା ସୂଚନା ଦେଇଥିଲେ ଯେ 25 ତାରିଖରେ ଏହା ଅବପାତର ରୂପ ନେବ ଏବଂ 26 ତାରିଖରେ ଏହା ମଧ୍ୟ କୌଣସି ସ୍ଥଳଭାଗ ଛୁଇଁବ, ପୂର୍ବରୁ ସେଇଟା ଆକଳନ କରାଯାଇନଥିଲା ଯେ ସ୍ଥଳ କେଉଁ ସ୍ଥାନରେ ଏହା ସ୍ଥଳଭାଗ ଛୁଇଁବ, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ତାହା ଆକଳନ କରାଯାଇଛି। ଆପଣ ଯେଉଁଟା ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ ଯେ ଏହା କି ପାରାଦ୍ୱୀପରୁ ସାଗରଦ୍ୱୀପ ମଧ୍ୟରେ 26 ତାରିଖ ସନ୍ଧ୍ୟା ସୁଦ୍ଧା ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ କରିବ ଏବଂ ତା ସହିତ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ ଯେତେବେଳେ କରିବ ସେତେବେଳେ ପବନର ବେଗ 185 କିଲୋମିଟର ରହିବ ବୋଲି ଯାହା ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ଼, ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି, ବିଶେଷ ଭାବରେ ଯେଉଁ 4ଟି ଉପକୂଳ ଜିଲ୍ଲା ରହିଛି ସେଗୁଡ଼ିକ ବିଶେଷ ଭାବେ କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ହୋଇପାରନ୍ତି ଏହି ବାତ୍ୟା ଦ୍ୱାରା, ଯାହାଫଳରେ ଏନ୍ଡିଆର୍ଏଫ୍ ଟିମ୍, ଓଡ୍ରାଫ୍ ଟିମ୍, ତା ସହିତ
फायर टीम को अलर्ट कर जिले में विशेष भाव नियोजित करो कथि कहले जो विशेष भाव बर्तमान सरकार डबल चैलेंज प्रथम तो आप जानते राज्य में जो भाई महामारी कोरोना दैनिक वृद्धि पावे लगी देखु गत काली 12,000 ऊर्ध केस बाहर आप दैनिक देखुवे 10,000 ऊर्ध केस राज्य आसूसी 20 ऊर्ध लोक मृत्युवरण करपरी वर्तमान परिस्थित जेहेतु बात्या आसूसी तल अंचल जो लोक मैंने रोचान से कि सेल्टर स्थान रखा और सहित सुरक्षित स्थान केमी से रखिए भितर कौली भाव सामाजिक दूरता रक्षा करें ता सहित जो महामारी कोरोना न व्यापापी कौली व्यापक व्यवस्था करा बड़ चैलेंजिंग कहीं आप जानते जो विशेष भाव जो उपकूल जिलागुड़ी अच्छी सेगुड़िक किसी तल अंचल रही है जहाँकि बना बात्या द्वारा विशेष भाव प्रभावित होता है और जहाँकि जिला प्रशासन पक्ष वर्तमान व्यापक प्रस्तुति करत्या सुरक्षित भाव अन्य स्थान को स्थानांतरित करा जिला प्रशासन ता सहित अन्य जो माने रही एनडीआरएफ कथा कहवा कि ओड्राफ कथा कहवा कि फायर सेफ्टी विभाग कथा कहवा से कार्य लगी आउ गोटे कथा सब बड़ गुरुत्वपूर्ण कथ हूँ अनेक जो सब रही स्वेच्छासेवी संगठन से आग को अंटा भिड़ी ए बात्या समय लोक मान किपर सुरक्षित स्थान में पहुंची सहित सूचना दौले कि जितेबाला बात्या कथ आसुचना के समस्त को एक प्रकार चकित कर वर्तमान जो परिस्थिति आम गति करुचे गोटे पटे कोरोना महामारी अंपटे बात्या यश को नहीं समस्त एक प्रकार भयभीत परिस्थिति अच्छे एभली स्थित ग्रामांचल स्थित आम देखीचे सेठे एत मात्रा अर्थात इन्फ्रास्ट्रक्चर मत से ना अर्थात टीएमसी सेन्टर से मात्रा ना जो भाव में देखीचे आइसोलेसन सेन्टर से मात्रा ना एभली स्थित कौन लगुच डंटिंग टास्क आमपाई र निहती भावे आप जो कथि कहले निहती भावे कारण आप जानते पूर्व स्वास्थ्य निर्देशक गोटे कथा कही वर्तमान ग्रामांचल संक्रमण व्यापार संभावना रही आपत देखु विशेष भाव ट्विन सिटी कथा कहवा कटक कथा कहतु कि भुवनेश्वर कथा कहतु उभय दुईट सीट में देखु कोरोना संक्रमण कोहरी भाव दिनक दिन बढ़िवे लगी सब बड़ गुरुत्वपूर्ण कथ जो स्वास्थ्य निर्देशक कहते सहरांचल संक्रमण बढ़िया लगुच ग्रामांचल जो बढ़िवार संभावना रही कहीं आप जानते विशेष भाव गाँव अंचल जदि संक्रमण बढ़ से इनफ्रास्ट्रक्चर ना ता सहित सेत भल स्वास्थ्य केन्द्र से लोक मैंने विशेष भाव सचेतन नाती आप ग्रामांचल को जातु अनेक लोक से कोरोनार जहाँ सरकार पक्षर गाइडलाइन रही सेगुड़िक पालन न करुवर देखा मिले और अनेक लोक मास्क पिंधि नए सहित से सामाजिक दूरता रक्षा करूँ थे निहत भाव बर्तमान बात्या परिस्थित एटा सब बड़ चैलेंज कारण आग को बात्या आसूब बात्या मुंड रखिए ता सहित कोरोना महामारी जो भाई राज्य में दिनक दिन बढ़िया लगी दृष्टि रखी किभली भाव दुईट जाक मुकबिला करेंगे दुईट जाक सफलतार सहित मुकबिला करेंगे निहत भाव राज्य सरकार डिफिकल्ट एवं राज्य सरकार सहित स्वास्थ्य विभाग कि आम एक बड़ आह्वान भरा परिस्थिति सामना करने को जाऊे निहत भावे विस्मी कहीं आप जानते मुझ पूर्व जोटा कहती कि जो उपकूलवर्ती जिलागुड़िक अच्छी जो गुड़िक विशेष भाव क्षतिग्रस्त होती जो स्थानांतरित करने व्यवस्था करता जो बात्या आश्रयस्थल कथा कहवा कि अगर कौन से जो सुरक्षित स्थान गुड़िक रही सेगुड़ स्थानांतरित करने कथा कहला तेज बहुसंख्यक लोक सुरक्षित स्थान को कौली निजान भितर सामाजिक दूरता रक्षा केमी कोरोना महामारी जो व्यापार लगी कोरोना महामारी जो संक्रमण चेन को भांगिया किमी कौन व्यवस्था करा गोटे सब बड़ चैलेंज रख जानते हैं बहुत लोक दाबी करुंज जो मानक बात्या आश्रयस्थल को नौकरों आंटीजेन टेस्ट करवा दरकार यह सब बड़ गुरुत्व कथ कौन कहीं आप जानते जदि जन को संक्रमित हम ता सहित अगर समस्त को संक्रमित हबार संभावना रही तेणु यह दृष्टि रखी निहत भाव स्वास्थ्य विभाग को यहाँ गोटे बड़ चैलेंज जेहेतु बात्या आसी बात्या समय अनेक रोग लोक निहत भाव कोरोना तो गोटे अच्छी ता सहित जितेबाला बात्या आश्रयस्थल कथा कहवा कि जो सब निरापद स्थान को लोक मान स्थानांतरित कर सुशांत समस्त एक प्रकार चकित कर समस्त मन से भय सृष्टि होती लगातार आम सब जोड़े रही था मुझे पुणी थे आपूँ बर्तमान बालेश्वर अच्छा आम प्रतिनिधि सौम्या अच्छा सौम्या आपको जानापी चाहिए जो भाई भाव में अति भयंकर रूप नहीं माड़ आसूसी बात्या यश 26 तारीख लैंडफल कर तेज बालेश्वर जहाँ सूचना रही है बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा मयूरभंज जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो बालेश्वर जिला प्रशासन केते प्रस्तुत
देखंतु बिस्मी कहिया को गले संभाव्य बात्या को नहीं बालेश्वर जिलावासी चिंतित हो पड़ते तेज एभली क्षेत्र में कोरोना से चिंता आहरी बढ़ाई तेज बात्या कि जो कोरोना संक्रमण को नहीं लोक किसी द्वंद्वे पड़ जाते गत काली एसआरसी आसी कोरोना को नहीं समीक्षा कले तेज से जो समीक्षा कर जिला को 4 ओड्राफ टीम ए 9 एनडीआरएफ ए 7 अग्निशम विभाग एने नियोजित रही कटक और संबलपुर 18 ओड्राफ टीम आसी अग्निशम विभाग आसी जिले में पहुंची सारे तेरे जो जिले में रही बात्या आश्रयस्थल गुड़िकगुड़ी सजड़ा भाव प्रस्तुत मैं लग पड़ी जिला प्रशासन तेज आज सुधा जहाँ आमको सूचना मिली जिला प्रशासन तरफ लक्षे 31,000 लोक स्थानातरित कर सब बड़ कथा हूँ जो उपकूलवर्त अंचल गुड़िक जो सिंगला खरापाटिया सब अंचल गुड़िकर बात्या आश्रयस्थल घर ठू लोक घर ठू 6 किलोमीटर 7 किलोमीटर दूर रही तेज बन्या बात्या बेले से लोक मैंने किपरि सेठिकी जाइपारे कौन से व्यवस्था होने से नहीं मध्य लोक मैंने चिंता मुंडे हाथ देखते आ सब बड़ कथ हो सिंगला अंचल जो नदीबंध या से नदीबंध भांगी जाइए तेज लोक मूरी बेस चिंता करुचे जदि बात्या समय पाँच और पवन रेग जो भाव में रही सूचना मिली 185 किलोमीटर बेगर जो पवन बोले सूचना मिलता नहीं लोक मैंने बहुत भयभीत हो पड़ते आ सब बड़ कथ हो बात्या आश्रयस्थल मानक कोरोना संक्रमण को नहीं लोक मैंने आहरी मुंड मुंडर कारण पलटी तेज से मनरे गोटे द्वंद रही कि बन्य जो बात्या आश्रयस्थल मानक रोकवा लोक मान टेस्ट कर बारंबार देखीचे अनेक बात्या देखीचे कि सब बड़ कथ कि स्थित होमपाई संगीन स्थित होवा कहीं गोटेपटे कोरोना महामारी अनेपटे जब कह बात्या एभली स्थित आज स्थित कौन रही है अर्थात जेहेतु 24 लैंडफॉल कर जहाँ सूचना रही कि बालेश्वर जिला को अधिक प्रभावित करें जहाँ आशा कराऊँ तेज बालेश्वर जिले अर्थात आज स्थित कौन रही है देखो बिस्मी आज विशेषकर जेहेतु 11 तेज जो भाव में पारादीप और सागर द्वीप मध्य लैंडफॉल कर बात्या यस ताकु समस्त एक प्रकार भयभीत अवस्था अच्छा कि बात्या हुए तो आमपाई नुआ नुहे किंतु परिस्थिति नुआ आमपाई कहीं एथर जो भाव में कोरोना महामारी द्वितीय लहर अनेक प्रभावित कर स्थित बात्या यस जहाँ सूचना रही कि अधिक मात्रा प्रभावित करें जार स्थित देखुले जहाँ सूचना रही कि बालेश्वर यार अधिक प्रभाव पड़ पारे जहाँ सूचना रही है बहुत बहुत धन्यवाद जनइबि सुशांत आम सहित जोड़े रही है और सौम्या से बालेश्वर स्थित आमको परखुले बहुत बहुत धन्यवाद उभयों को जनइबे आध्यात्मिकता माटी पश्चिमबंग आज अशांत हो पड़ी पश्चिमबंगर ममता सरकार द्वारा हिंदू मानक आक्रमण चली पश्चिमबंग आज द्वितीय काश्मीर पलटुच्छे टीएमसी क्षमता को आसवा पर गुंडा लग आसवा पर गुंडा लग अशांतर बन्नी चला जाऊपर जनजागरण करने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पक्ष आह्वान कर पश्चिमबंग आज अशांत हो पड़ी हिंदू मानक आक्रमण होंदू मैंने घर द्वार छाड़ी चली जाती पश्चिमबंग आज द्वितीय काश्मीर पलटि तुष्टिकरण करने को जा हिंदू मानक आक्रमण हो अभियोग करिसंती दक्षिण बंगर प्रांत प्रचारक जलधर महतो आ सीधा सीधा बर्षिंट पश्चिम बंग सरकार उपरे प्रांत प्रचारक जलधर महतो को अभियोग पश्चिम बंगरे एबे स्वयं सेवक मानकु टार्गेट करा जाउची बीजेपी कार्यकर्ता और आरएसएस कर्मी मानको उपरे आक्रमण होउची मे 2 रु आज मध्य टीएमसी रो गुंडा मानको आतंक जारी रहिची हिंदू मानको हत्या करा जाउची मारपीट करा जाउची लुटपाट करा जाउची निया लगा जाउची महिला अत्याचार करा जाउची सीपीएम सरकार कठारो बळी जाइची टीएमसी सरकार बांग्लादेशर आसी अनेक आश्रय नैछंती पश्चिम बंगरे आउ निजर वोट बैंक को सुरक्षा देबा पाई ममता सरकार काम करुची कि केवल बीजेपी कार्यकर्ता को ही ओ टारगेट बनाएंगे लेकिन हिंदुत्व राष्ट्रीयत्व के लिए कार्यरत सभी को निशाना बनाया गया और संपूर्ण हिंदू समाज के ऊपर एक जिहादी आक्रमण यह केवल मात्र राजकीय हिंसा नहीं यह एक हिंसा पूर्व परिकल्पित हम मानते हैं तो बहुत सारे ऐसा हिंदू है जो टीएमसी वाले है जो सीपीएम कांग्रेस करते हैं इनका ऊपर भी ऐसा आक्रमण हुआ है इसलिए क्रूर हत्या महिला के साथ अभद्रता
बलात्कार, मारपीट, घरों में आग लगाना और वहां प्रशासन का अधिकारिक ऑफिसर टीएमसी लीडर जैसा एक बार कर व्यवहार करते हैं। विवेकानंद, अरविंद, बंकिम चंद्र को परी महान मुनीष मान को यही माटी जन्म दे जो माटी दिने महापुरुषों साधन क्षेत्र था ताबे आतंकर राज्य पलटि गुंडा द्वारा पुलिस प्रशासन लगे हिंदू मान आक्रमण होता बेले गणमाध्यम एपरी खबर प्रसारण करूना गणमाध्यम प्रतिनिधि को खबर संग्रह छाड़ना आठिकार प्रशासन निष्क्रिय साजिश प्रशासन सरकारी कम करने परे टीएमसी नेता साजिंट कि पश्चिम बंग नाम सुनते ही सभी का मन में श्री रामकृष्ण देव माँ शारदा स्वामी विवेकानंद ऋषि अरविंद ऋषि बंकिम चंद्र ये सारे नाम याद आता है। यानी एक समय पश्चिम बंग एक आध्यात्मिक भूमि आज भी है। मीडिया को ऐसा धमकी देते हैं, मीडिया को धमकी दे करके उसका उसका सारे खबर बाहर जाने से उसका एक प्रकार बंद किया गया है, इसलिए मीडिया भी पूरा खबर ऐसा दिखा नहीं सकता है। पश्चिम बंग रे गत मे 2 तारीख ठू निर्वाचन फलाफल प्रकाश पाइबा परे राज्य शासक दल गुंडा मानक द्वारा संघर कार्यकर्ता बीजेपी कार्यकर्ता विविध संगठन कार्यकर्ता मानक बर्बरोचित आक्रमण होउची एवं से आक्रमण शिकार रे बहुत आमर भाई मानकर हत्या होई बांग्लादेश बॉर्डर जो जिला गुड़िक अच्छी जो मुसलमान अधिषित अंचल गुड़ाक अच्छी से स्थान हिंदू मानक बहुत पलायन होती पश्चिम बंगर से स्थान गुड़िक द्वितीय काश्मीर रूपे देखाई। वर्चुअल प्लाटफर्म अनुषित होता बुद्धिजीवी सम्मेलन में पूर्व प्रांत संघ चालक समीर महांती और आरएसएस क्षेत्रीय कार्यवाह गोपाल प्रसाद महापात्र समेत विविध क्षेत्र वरिष्ठ कार्यकर्ता योगदान करते। रिपोर्ट अर्गस न्यूज। 2021-22 आर्थिक वर्ष पर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अधीन ओडिशार 8.17 लाख हिताधिकारी निज पक्का घर स्वप्न पूरण कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं केन्द्रमंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को धन्यवाद जन केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। केन्द्रमंत्री ट्वीट कर 21-22 आर्थिक वर्ष में ओडिशार 8.17 समेत सारा देश में 61.84 लाख आर्थिक दुर्बल श्रेणी लोकंर निज पक्का घर स्वप्न पूरण कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद। कोरोनार यह कठिन परिस्थिति में मध्य मोदी सरकार को जनकल्याण योजना गुड़िक गरीबों सहारा हो प्रधानमंत्री आवास योजन देशर कोण अनुकोण में गरीबों मुंड पक्का छात दे प्रधानमंत्री से जीवन में परिवर्तन आनिबा सह तांकर सम्मान को सुनिश्चित करिसेंति बोली केन्द्रमंत्री कहते। COVID-19 रोगी को जरूरीकालीन सेवा जगैबापी केन्द्र पेट्रोलियम मंत्रालय पीएसयू ओडिशार 7 स्थान में ऑक्सीजन प्लांट प्रतिष्ठा करुछे। बरगढ़, खोर्धा, नवरंगपुर, नुआपड़ा, पुरी, संबलपुर एवं राउरकेला पीएसयू ऑक्सीजन प्लांट प्रतिष्ठा करुछे। यहसह ढेंकानाल, गजपति, गंजाम, जगत सिंहपुर, केन्द्रापड़ा, मयूरभंज एवं रायगढ़ जिले में पीएसयू प्लांट प्रतिष्ठापी प्रतिश्रुति देथिबारु स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन को धन्यवाद जनाइछन्ति केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। ओडिशार प्रत्येक जिले में पीएसयू ऑक्सीजन प्लांट स्थापन करने स्वास्थ्य मंत्री हस्तक्षेप लोड़ते धर्मेन्द्र प्रधान। ओडिशार प्रत्येक जिले में कैपेटिव मेडिकल ऑक्सीजन जेनेरेशन प्लांट प्रतिष्ठा कले राज्य में COVID-19 विरोधी लड़ई को सशक्त करने स्वास्थ्य आह्वान गुड़िक मुकाबला करने राज्य को प्रस्तुत रखी केन्द्रमंत्री ट्वीट कर पीएम केयर फंड पुणी ओडिशार 8 जिले में पीएसए मेडिकल ऑक्सीजन प्लांट प्रतिष्ठापी अनुमोदन देखिबार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं केंद्र स्वास्थ्य मंत्री को धर्मेन्द्र प्रधान धन्यवाद जनाइछन्ते। राज्य में मेडिकल ऑक्सीजन उपलब्धि को गति करने तथा महामारी मुकाबलार राज्य सरकार को सहयोग करने पूर्व भारत सरकार द्वारा पीएम केयर फंड अनुगुल, जाजपुर, कलाहांडी, कंधमाल, केन्दुझर, मलकानगिर और सुंदरगढ़ जिले में पीएसए ऑक्सीजन प्लांट प्रतिष्ठा करा जाउछे। आसिबा परवर्ती खबर को रद्द होइ न पारे सीबीएसई द्वादश परीक्षा जुलाई मासरे होइ पारे द्वादश बोर्ड रो परीक्षा। जून 1 रे परीक्षार फॉर्मेट को नहीं केंद्र शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक करिपरंती घोषणा। देश में कोरोना कारण स्थगित होइथिबा
सीबीएसई बोर्ड सह अन्य परीक्षा गुड़िक संपर्क में निष्पत्ति नेबापाई केन्द्र मंत्री बैठक शेष हो एही बैठक में अधिकांश राज्यगुड़िक परीक्षा करने सपक्ष में परामर्श दे जमापड़ी यापर सरकार परीक्षा रद्द नक निष्पत्ति जमापड़े तेज जुलाई मस परीक्षा आयोजन हो पाए जार घोषणा केन्द्र शिक्षामंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जून एक करते मेरे प्रिय छात्र छात्राओं जो आज बैठक हुई है उसमें कुछ राज्यों ने कुछ समय मांगा है और सुझाव देने के लिए और उनको कहा गया है कि 25 मई तक वो अपने सुझाव दे देंगे ताकि जल्दी से जल्दी हम इस अनिश्चितता को दूर कर सकेंगे। मुझे याद आता है कि जब हमने आपकी सीबीएसई बोर्ड की इंटर की परीक्षाओं को स्थगित किया था तब हमने आपसे कहा था कि हम 1 जून तक इन परिस्थितियों का आकलन करेंगे, जो भी परिस्थितियाँ होंगी वो आपकी सुरक्षा और आपका भविष्य हमारे सामने दोनों चीज़ें हैं, सुरक्षा पहले और उसके बाद आपका भविष्य, इन दोनों को देख करके हम फिर 1 जून को आगे का आपको अवगत कराएंगे जो भी परिस्थितियाँ होंगी। हमने ये भी कहा था कि जब भी हम इस बात की घोषणा करेंगे तो कम से कम 15 दिन हम आपको देंगे ताकि आपके मन में अचानक न हो कि कब तिथियों की घोषणा हो और कब फिर जो है आप संभलें। मलकानगिरी जिले कोविड परिचालन नग्न चित्र सिक्यूरीटी गार्ड करुछंती स्वाब टेस्ट एभली अभावनीय दृश्य देखा मिली। मलकानगिरी जिला करुकोंडा गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र में कोविड परिचालन टेस्टिंग को अधिक गुरुत्व दि जाता बेले स्वास्थ्य केन्द्र में सिक्यूरीटी गार्ड स्वाब टेस्ट करुथिबार चित्र लगी अर्गस हाथ में टेस्टिंग समय सामाजिक दूरत्व को गुरुत्व दिया बेले स्वास्थ्य केन्द्र ओपीडी सम्मुखें चली स्वाब टेस्ट। स्वाब टेस्ट निमन्ते राज्य सरकार पक्षर युद्धकालीन भित्तर स्वास्थ्यकर्मी को प्रशिक्षण दि जाता हेले सिक्यूरीटी गार्ड जनक बिना तालीम किभली स्वाब टेस्ट करुँचे बड़ प्रश्नवाची सृष्टि होपटे यह घटना जिले में कोविड परिचालन असल चित्र को पदर पक समस्त रिपोर्टिंग रखुचु नमस्कार।